Hello dear student, today's class we are discussing about Mendel's law of inheritance. In previous lecture we are discussing about the Mendel's law related to hybridization. Okay, related to hybridization. That means in previous video we are discussing about the Mendel experiment with peat plant. Mendel performed two hybridization experiments, that is monohybrid cross and dihybrid cross. Today's lecture we are discussing about the Mendel's law of inheritance, Mendel's formula principle on the basis of monohybrid and dihybrid cross. According to this law, they give three laws: law of dominancy, law of segregation, and law of independent assortment. First, we discuss about law of dominancy. If we talk about law of dominancy, that means the law of dominancy state that when two homologous individual with one or more set of contrasting characters or alleles are crossed, the characters that appear in the F1 hybridization is dominant and those that do not appear in F1 generation are recessive. The characters, in other words, when two factors for the alternative expression of trait come together as a result of fertilization on which can express itself phenotypically is known as dominant, where other trait which failed to express itself is called recessive. Okay, क्या बोला था इन्होंने? एक दो बोला था dominant and the second one recessive. I am already told you about dominant and recessive. Generally every gene are pair of two alleles, right? Two alleles. Okay, in two alleles there is a two, they carry two type of character. Okay, one is dominant, another is recessive. When cross such type of character, those who show their character in F1 generation, they are called dominant, and those who do not show their character in F1 generation, they are recessive. Okay, जो अपनी F1 generation में अपनी प्रेजेंस को शो कर देता है उसको बोला जाता है डोमिनेंट, और जो F1 जनरेशन में अपने कैरेक्टर्स को शो नहीं कर पाता उनको बोला जाता है रेसेसिव. ओके, यही मेंडल ने बोला था अपने लॉ ऑफ डोमिनेंसी के अंदर कि F1 जनरेशन में हमेशा क्या देखने को मिलता है. लॉ ऑफ डोमिनेंसी कहती है कि जब भी दो होमोलॉगस इंडिविजुअल वन और मोर देन वन कंट्रास्टिंग कैरेक्टर के बीच में क्रॉस कराया जाता है तो ऐसे समय में क्या होता है, F1 जनरेशन में जो हाइब्रिड कैरेक्टर्स हमको मिलते हैं वो ऑलवेज अपनी डोमिनेंसी को भी शो करते हैं. इसको हम एक एग्जांपल के थ्रू समझेंगे. जैसे क्या किया था इन्होंने, क्रॉस कराया, ठीक है, दो कैरेक्टर्स को लेके, टॉल टॉल और शॉर्ट शॉर्ट, ठीक है, दो कंट्रास्टिंग कैरेक्टर थे, एक ये वाला और एक ये वाला. जब इनके बीच में इन्होंने क्रॉस कराया तो इनको F1 जनरेशन में क्या मिले, ये F1 जनरेशन, इसमें इनको कैसे मिले, हाइब्रिड टॉल प्लांट मिले, ठीक है. इसमें टॉल प्लांट क्यों मिले, क्योंकि डोमिनेंट जीन थे जो अपनी हाइट को शो कर रहे थे और ये रेसेसिव जीन थे जो अपने कैरेक्टर को शो नहीं कर पा रहे थे. बस यही होता है लॉ ऑफ डोमिनेंस, ठीक है. व्हाट वाज द इम्पोर्टेंस ऑफ लॉ ऑफ डोमिनेंस? द फिनोमिना ऑफ डोमिनेंस इज अ पर्टिकुलर इम्पोर्टेंट बिकॉज द हार्मफुल रेसेसिव कैरेक्टर रिमेन हिडन बाय द नॉर्मल डोमिनेंट कैरेक्टर इन हाइब्रिड्स. In human being, a form of ideological diabetes, hemophilic are recessive character, hence they are remain recessive due to the dominancy. ठीक है, dominancy क्यों importance क्यों है? अगर मान लीजिए दो genes है, दोनों genes में से एक genes recessive gene जो है वो कैसा है, recessive character जो है वो कैसा है, harmful है, तो ऐसे समय में जो dominant gene होता है उसके हार्मलेस कर देता है. जैसे कि डायबिटीज हुआ, हीमोफीलिया हुआ, ये सारे जेनेटिकल डिसऑर्डर है. अगर किसी के अंदर मान लीजिए
कोई फीमेल है जो डायबिटिक है या कोई मेल है जो डायबिटिक है ना, तो ये जो मेल होगा है ना, ये क्या होगा, इसकी डायबिटीज ये रेसेसिव जीन क्या कर लेगा, हिडन कर लेगा। सॉरी, कोई फीमेल है ये इसकी डायबिटीज को क्या कर लेगा, जो रेसेसिव जीन जो है उसको क्या कर लेगा, ये हिडन कर लेगा, इससे वो कैरेक्टर उस जनरेशन में शो होने को नहीं मिलेगा। तो इसलिए डोमिनेंस, लॉ ऑफ डोमिनेंस की बहुत ज्यादा जरूरी है। आई होप सो आपको ये क्लियर होगा। नाउ द सेकंड इज लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। सेकंड लॉ, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, द सेकंड लॉ, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, ठीक है। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन की अगर हम बात करते हैं तो इसको एक नाम से और जाना जाता है, दैट इज लॉ ऑफ प्योरिटी ऑफ गैमेट। ओके, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन इज ऑल्सो नोन एज द लॉ ऑफ प्योरिटी ऑफ गैमेट, लॉ ऑफ प्योरिटी ऑफ गैमेट। ओके, व्हाई दे आर कॉल्ड लॉ ऑफ प्योरिटी ऑफ गैमेट, अकॉर्डिंग टू दिस लॉ द एलील पेयर सेपरेट और सेग्रेट ड्यूरिंग द गैमेट फॉर्मेशन एंड द पेयर कंडीशन इज रिस्टोर्ड बाय द रैंडम फ्यूजन ऑफ गैमेट ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन। और वी कैन से दैट द टू फैक्टर ऑफ कैरेक्टर विच रिमेन टूगेदर इन अ इंडिविजुअल डू नॉट गेट मिक्सअप बट कीप देयर आइडेंटिकल डिस्टिंग्विश सेपरेटली एट द टाइम ऑफ गैमेटोजेनेसिस और स्पोरजेनेसिस गेट रैंडमली डिस्टिंग्विश टू डिफरेंट गैमेट्स एंड देन गेट पेयर्ड अगेन इन द डिफरेंट ऑफस्प्रिंग पर द प्रिंसिपल ऑफ प्रोबेबिलिटी। मतलब इसके अंदर हमने क्या बोला, तो फैक्टर्स होंगे किसी भी गैमेट के अंदर, दो किसी भी एलील्स के अंदर दो फैक्टर होंगे, तो वो जो फैक्टर्स होते हैं वो एक दूसरे को कभी भी ओवरलैप नहीं करते, ठीक है। वो कुछ गैमेटोजेनेसिस के समय वो अपने कैरेक्टर्स को सेपरेटली क्या करते हैं, शो करते हैं, और ये जो होते हैं ये कभी भी क्या करते हैं, अपने कैरेक्टर्स को हमेशा एज इट इज शो नहीं कर पाते। दैट मीन्स हर एक गैमेट जो होता है वो प्योर होता है और गैमेटोजेनेसिस की प्रोसेस के कार्य समय पे ये आपस में एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, सेग्रीगेट हो जाते हैं। द टू फैक्टर ऑफ कैरेक्टर विच रिमेन टूगेदर इन एन इंडिविजुअल डू नॉट गेट मिक्सअप बट दी आइडेंटिटी डिस्टिंग्विश सेपरेट एट द टाइम ऑफ गैमेटोजेनेसिस get randomly distributed to different gamete and then they get pair again in the different offspring as per the principle of probability। क्या होता है, जब दो factors होते हैं, दो या दो characters होते हैं, वो which remain together, is an individual do not get mixed up, वो individual रहते हैं, कभी भी आपस में एक दूसरे से मिलते नहीं है, but keep their identity, पर वो अपनी identity को हमेशा अपने साथ रखते हैं। सेपरेट एट द टाइम ऑफ, और वो क्या होते हैं, गैमेटोजेनेसिस या स्पोरोजेनेसिस की प्रोसेस के समय वो क्या हो जाते हैं, आपस में एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं। रैंडमली वो आपस में एक दूसरे, जब डिफरेंट गैमेट फॉर्मेशन होता है उस समय अपने डिफरेंट पेयर्स को पेयरिंग करके और डिफरेंट ऑफस्प्रिंग के अंदर अपने कैरेक्टर्स को क्या कर देते हैं, ट्रांसफर कर देते हैं। किसके बेसिस पे, बेसिस ऑफ प्रिंसिपल ऑफ प्रोबेबिलिटी, दैट इज कॉल्ड लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। आई होप सो आप लोगों को ये क्लियर होगा। द नेक्स्ट एंड थर्ड लास्ट लॉ ऑफ इनहेरिटेंस इज लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। मतलब हमने फर्स्ट में देखा कि डोमिनेंट कैरेक्टर अपने आप को शो करते हैं, सेकंड में हमने देखा हर एक गैमेट अपनी प्योरिटी को शो करता है, ठीक है, और थर्ड लॉ जो है वो हम देखेंगे लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। मतलब क्या होता है, हर एक गैमेट जो होता है वो इंडिपेंडेंटली एक दूसरे को असॉर्ट करता है। अकॉर्डिंग टू दिस लॉ द टू फैक्टर्स ऑफ ईच कैरेक्टर एसोसिएट और सेग्रीगेट इंडिपेंडेंटली द फैक्टर ऑफ अदर कैरेक्टर आर एट द टाइम ऑफ गैमेट फॉर्मेशन गेट रैंडमली रीअरेंज इन द ऑफस्प्रिंग। दिस इज द लास्ट लॉ, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। ओके, इस लॉ को हम बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। अभी हमने जो सेकेंड डायहाइब्रिड क्रॉस देखा था,
हाइब्रिड क्रॉस के थ्रू हम इसके अंदर समझ सकते हैं कि जब भी कोई दो फैक्टर कैरेक्टर्स होते हैं, डिफरेंट कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स होते हैं, उनके बीच में जब क्रॉस कराया जाता है, और ये जो क्रॉस होता है इसके अंदर क्या होते हैं, इंडिपेंडेंटली सारे जो एलील्स होते हैं वो सेपरेट हो जाते हैं, और सेपरेट होके ये क्या करते हैं, गेमेट का फॉर्मेशन करते हैं, और फिर आप ऑफस्प्रिंग जो होते हैं उसके अंदर ही क्या हो जाते हैं, रीअरेंज हो जाते हैं, और रीअरेंज होके कुछ नए कैरेक्टर्स को क्या करते हैं, ये जनरेट करते हैं। जैसे हमने देखा था राउंडेड येलो और रिंकल ग्रीन सीड हमने लिए थे, जब हमने इसका फाइनल रिजल्ट देखा तो हमने इसके अंदर दो नए कैरेक्टर देखे, राउंडेड हमने देखा, राउंडेड जो सीड था उसका कलर कैसा हो गया था, ग्रीन कलर हो गया था, और जो रिंकल्ड जो येलो सीड थे उसके अलावा एक और देखा था रिंकल्ड येलो कलर के सीड हमने देखे थे, और हमको रेशियो मिला था 9:3:3:1 का, राइट। तो ये जो थे ये क्या होते हैं, नए कैरेक्टर इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो रहे थे और रीअरेंज होके कुछ रैंडम जीन्स का ये क्या कर रहे थे, फॉर्मेशन कर रहे थे, ये बोलता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। ओके, नाउ व्हाट वाज द बायोलॉजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ मेंडल्स लॉ, दिस लॉ हैव पार्शियली एप्लीकेबल इन प्लांट एंड एनिमल ब्रीडिंग, ठीक है, दोनों के अंदर एप्लीकेबल है ये लॉ। विद द हेल्प ऑफ दिस लॉ इट इज पॉसिबल टू प्रोड्यूस एनिमल एंड प्लांट डिजायरेबल कैरेक्टर क्रॉसिंग एंड ब्रीडिंग देम, ओके, हम उनकी क्रॉसिंग और ब्रीडिंग करा के हम चाहे मन चाहे वैसे कैरेक्टर को क्या करा सकते हैं, जनरेट करा सकते हैं लॉज को फॉलो करके। द वेराइटी ऑफ डिसीजेस रेजिस्टेंस एंड टाइम इल्ड क्रॉप वेरी वेरियस न्यू ब्रीड डॉग हॉर्स काउज हैंस एक्सेट्रा हैव बीन प्रोड्यूस्ड, इस तरीके से हम क्रॉप प्लांट की अच्छी से अच्छी वेराइटी और जानवरों की अच्छी से अच्छी वेराइटी लॉज को फॉलो करके जनरेट करा सकते हैं। ओके, ये लॉ इन्होंने दिए थे। इनकम्प्लीट डोमिनेंसी, द रिजेम्बल ऑन पेरेंट मच मोर क्लोजर देन द अदर बट डज नॉट रिजेम्बल इट एग्जैक्ट कैरेक्टर, सो इट इज कॉल्ड इनकम्प्लीट डोमिनेंसी। फॉर एग्जाम्पल 4 o'clock प्लांट, ठीक है, मतलब क्या होता है, डोमिनेंसी हम पढ़ चुके हैं जो अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस कर पाते हैं F1 जनरेशन के अंदर। तो इनकम्प्लीट डोमिनेंसी में क्या होता है, एक पेरेंट जो होता है वो डोमिनेंसी के बहुत नियर टू होता है, मतलब अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस करने के लिए बहुत नियर टू होता है, पर वो अपने एग्जैक्ट कैरेक्टर को शो नहीं कर पाता है और कुछ नए कैरेक्टर जनरेट कर लेता है, दैट इज कॉल्ड इनकम्प्लीट डोमिनेंसी। किसके अंदर देखने को मिलता है, 4 o'clock प्लांट, इसी को बोला जाता है मेराफिलीज जलापा, ठीक है, इसको हम समझेंगे। मेराफिलीज जलापा जो है वो प्लांट कैसा है, इसकी दो तरीके की वेराइटी, इसकी एक है रेड RR और एक है व्हाइट कलर के, ठीक है, जब इनको क्रॉस कराया जाता है, ठीक है, F1 जनरेशन के बीच में, ओके, ये कौन सा प्लांट है, ये रेड प्लांट है, मतलब इसके फ्लावर कैसे है, रेड कलर के हैं, और इसके फ्लावर कैसे हैं, व्हाइट कलर के, जब इनके बीच में क्रॉस कराया जाता है, ठीक है, तो इनसे क्या एक नया कैरेक्टर देखने को मिलता है, और ये नया कैरेक्टर क्या है, पिंक, मतलब कौन से कलर के फ्लावर जनरेट करता है, ये पिंक कलर के फ्लावर को ये जनरेट करता है, ठीक है, किसके अंदर, F1 जनरेशन के अंदर। जब इनको फिर से रिक्रॉस कराया जाता है, ठीक है, अब इनको रिक्रॉस जब हम कराएंगे F2 जनरेशन में, तो हमको F2 जनरेशन में किस तरीके के प्लांट मिलेंगे, हमको F2 जनरेशन के अंदर, दैट मीन्स हम सेम इसी से जब इनका क्रॉस कराएंगे, तो हमको क्रॉस करने के ऊपर कैसे मिलेंगे, 25% रेड, 25% वाइट, एंड हमको 50% जो है हाइब्रिड वेराइटी, दैट मीन्स पिंक कलर के फ्लावर मिलेंगे, दैट इज कॉल्ड इनकम्प्लीट डोमिनेंसी। ना तो ये डोमिनेंट कैरेक्टर को कम्प्लीटली शो कर पाया, ना ही ये रेसेसिव कैरेक्टर को कम्प्लीटली शो कर पाया, इसने अपने कुछ नए कैरेक्टर्स को जनरेट कर लिया, दैट इज कॉल्ड लॉ ऑफ डोमिनेंसी। कोडोमिनेंसी, कोडोमिनेंसी, द टू फॉर्म ऑफ कंट्रास्टिंग कैरेक्टर डू नॉट रिमेन इन द फॉर्म ऑफ डोमिनेंट और रेसेसिव एलील्स इन द सेम ऑफस्प्रिंग, बोथ ऑफ देम एक्सप्रेस देमसेल्फ एट द टाइम। क्या होता है कोडोमिनेंसी, जब भी कोई दो कंट्रास्टिंग कैरेक्टर होते हैं उनके बीच में क्रॉस कराया जाता है, तो उसके अंदर एक डोमिनेंट होता है और एक रेसेसिव होता है,
तो नेक्स्ट जो जनरेशन होगी उसमें या तो डोमिनेंट कैरेक्टर आएंगे या रेसेसिव कैरेक्टर आएंगे, राइट? या तो पर को डोमिनेंसी में क्या होता है, जो नेक्स्ट जनरेशन आती है उसके अंदर वो दोनों के मिक्स कैरेक्टर को क्या करता है, शो करता है, डोमिनेंट कैरेक्टर को भी शो करता है और रेसेसिव कैरेक्टर को भी शो करता है, उसे बोला जाता है को डोमिनेंसी। इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। द एग्जाम्पल इज when a red colored bull, okay, red colored bull, okay, the red colored bull is crossed with the white color of cow, okay, white color of cow, ठीक है। They cross, they create a roan calf is always produced with the mixed pattern, okay, they produce a mixed pattern that is called roan calf, okay, roan calf is mixed patches with a white or red color on the body surface. This is due to the codominancy, both the red and white एलिल्स आर शोन। मतलब क्या होता है रोन कॉम्प का, मतलब क्या होता है कि जब लाल कलर की गाय, मतलब सॉरी बेल का क्रॉस कराया जाता है व्हाइट कलर की काउ से, तो उसके जो ऑस्प्रिंग होते हैं वो कैसे होते हैं, रोन काफ होते हैं। मतलब आप लोगों ने भद्दी, वो क्या बोलना चाहिए, भद्रंगी गाय देखी होगी जो दो कलर डबल कलर्ड होती है ना, मतलब उनके अंदर व्हाइट कलर के पैचेस भी होते हैं और रेड कलर के पैचेस भी होते हैं, दोनों तरह के, है ना, कहीं से व्हाइट ब्लैक कलर की दिखेगी, सॉरी कहीं से रेड कलर के पैचेस उसके अंदर दिखेंगे और कहीं कहीं पे व्हाइट कलर के पैचेस दिखेंगे। वो जो होती है वो कोडोमिनेंसी को शो करती है, उनको बोला जाता है रॉन कार्स, ठीक है। तो इस तरीके का जो होता है वो कोडोमिनेंसी के अंदर देखने को मिलता है कि इनके हेयर कलर जो होते हैं वो ये शो होते हैं, ठीक है। और एफ ये क्या किसमें देखने को मिला, एफ वन जनरेशन में। एफ टू जनरेशन जो होती है वो मिक्स कैरेक्टर लिए हुए होती है, दैट मीन्स इसके अंदर कुछ 25% तो रेड कलर के होंगे, 25% व्हाइट कलर के होंगे और जो 50% होंगे वो कैसे होंगे, रॉन काफ होंगे, जो दोनों कैरेक्टर को, मतलब रेड और व्हाइट कलर के एलिल्स को अपने अंदर शो करेंगे, दैट इज कॉल्ड रॉन काफ, ओके। ये किसके कारण देखने को मिलता है, कोडोमिनेंसी के कारण देखने को मिलता है। आप लोगों ने अपने आसपास बहुत इजिली इस तरीके की गाय देखी होंगी। मल्टीपल एलिल्स और इनहेरिटेंस ऑफ ब्लड ग्रुप। इफ यू टॉक अबाउट दिस फॉर्म, देयर आर टू अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ ईच ट्रेट हैज सेवन पेयर ऑफ कंट्रास्टिंग कैरेक्टर स्टडीड बाय मेंडल। मेंडल ने अपनी स्टडी में क्या किया था कि सेवन पेयर ऑफ कंट्रास्टिंग कैरेक्टर के बारे में स्टडी करी थी। हमने सिर्फ ये पढ़ा है कि दो तरीके के होते हैं, एक डोमिनेंट होता है और एक रेसेसिव होता है। ये दोनों जो एलिल्स होते हैं, डोमिनेंट एलिल्स और रेसेसिव एलिल्स, इनके अलावा भी स्टडी किया गया है कि कुछ अल्टरनेटिव जीन और अल्टरनेटिव एलिल्स जो होते हैं वो देखने को मिलते हैं, और ये जो अल्टरनेटिव एलिल्स होते हैं इन्हीं को बोला जाता है मल्टीपल एलिल्स, दैट मीन डोमिनेंट और रेसेसिव के अलावा। इसका एक बहुत अच्छा एग्जांपल जो है वो हम ह्यूमन ब्लड ग्रुप से पढ़ सकते हैं। जनरली ह्यूमन जो होते हैं इसका अच्छा एग्जाम्पल है ह्यूमन का ब्लड ग्रुप। हमारा ब्लड ग्रुप क्या होता है, ए बी और ओ। जनरली अगर हम बात करते हैं जीनोटाइपिकली और फिनोटाइपिकली, तो ह्यूमंस के अंदर क्या कौन कौन से ब्लड ग्रुप देखने को मिलते हैं, ब्लड ग्रुप दैट इज ए बी, राइट, ए बी एंड ओ, ओके। ये फोर टाइप के देखने को मिलते हैं, मल्टीपल एलील्स, आप देखेंगे मल्टीपल एलील्स है। ये जो मल्टीपल एलील्स है फिनोटाइपिकली तो ये ऐसे दिखाई देते हैं, ठीक है, ब्लड ग्रुप फिनोटाइपिकली तो ऐसे दिखाई देते हैं, पर जब हम इनको जीनोटाइपिकली बात करेंगे, जीनोटाइप अगर हम इनके बात करेंगे तो इनके अंदर कैसे देखने को मिलेंगे, आईए आईए और आईओ आईओ, सॉरी आईए और आईओ, ये डोमिनेंट होंगे और ये वाले रेसेसिव होंगे, राइट, आईबी आईबी और आईबी आईओ, ठीक है। ये
ये जो होते हैं इसके अलावा इनके अंदर कुछ एंटीजन्स देखने को मिलते हैं, देन इसके अलावा इसके अंदर एंटीजन देखने को मिलते हैं। ये एंटीजन कौन होते हैं? एंटीजन, इसके अंदर एंटीजन होता है ए, इसके अंदर होता है बी, इसके अंदर एंटीजन ए बी और इसके अंदर होता है एंटीजन ओ, राइट? ओ सॉरी, ओ दैट मीन्स इसके अंदर कोई भी एंटीजन देखने को नहीं मिलता, ठीक है? इसके अंदर कोई भी एंटीजन देखने को नहीं मिलता। ये मल्टीपल एलील्स के बारे में बताते हैं। देखिए कितने मल्टीपल एलील्स इसके अंदर देखने को मिलते हैं हमारे ही ब्लड ग्रुप में, जो डोमिनेंट रिसेसिव में ही चार प्रकार के फोर टाइप के मल्टीपल एलील्स हमको देखने को मिलते हैं, सो दैट इज कॉल्ड मल्टीपल एलील्स। ओके, लेथिक जीन, और दिस जीन इज नोन एज लेथलाइट। There are several genes which are control. There are several genes which are control certain phenotypic trait. Okay, what they control? They control phenotypic trait. And the same time, they also influence the viability of the individual. Okay, this gene are called lethal gene. जो phenotypically trait जो होते हैं उनको control करने का काम करते हैं, साथ साथ में उसी समय पे ये influence करते हैं किसी भी इंडिविजुअल की वीएबिलिटी को। इस तरीके के जो जीन होते हैं जो करने का काम करते हैं, दैट इज कॉल्ड लीथल जीन, और इस प्रोसेस को बोला जाता है लिथेलिटी। द नेक्स्ट वन इज प्लियोट्रोपिक जीन। ओके, प्लियोट्रोपिक जीन, प्लियोट्रोपिक मीन द एबिलिटी ऑफ जीन टू एक्सप्रेस वेरियस फिनोटाइप एट वेरियस लोकाई इज कॉल्ड पेरियोट्रॉपिक, एंड द जीन रिस्पॉन्सिबल फॉर पेरियोट्रॉपिक इज कॉल्ड पेरियोट्रॉपिक जीन। इन अनादर वर्ड द एबिलिटी ऑफ जीन टू हैव मैनी इफेक्ट इज कॉल्ड पेरियोट्रॉपिक। ओके, मतलब जिन जीन के अंदर एबिलिटी पाई जाती है कि वो बहुत सारे इफेक्ट को एक ही समय में शो करते हैं, दैट जीन इज कॉल्ड प्लियोट्रॉपिक जीन। हम इसको समझेंगे एक डिसीज के थ्रू, दैट डिसीज इज कॉल्ड सिकल सेल एनीमिया, सिकल सेल एनीमिया। ओके, सिकल सेल एनीमिया एक ऐसी डिसीज होती है जिसके अंदर जनरली अगर हम बात करें तो हमारे रेड ब्लड सेल जो होते हैं उनका इस तरीके का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग के अंदर। ओके, बट ड्यू टू द पेलियोट्रॉपिक जीन, इस जीन के एंटर हो जाने के कारण ह्यूमन के अंदर क्या होता है, एक डिसीज कॉज होती है, दैट इज अ इट इज अ इनहेरिटेंस डिसीज इन अ ह्यूमन बींग टू गुड एग्जाम्पल ऑफ लेथलाइट, इट ऑल्सो एक्सप्लेन्स अ गुड एग्जाम्पल ऑफ पेलियोट्रॉपिक, दैट मीन दे शो द बोथ द एग्जाम्पल ऑफ लेथल जीन एंड अ पेलियोट्रॉपिक जीन। वॉट वुड हैपन एट द टाइम द दे आर होमोलॉगस जीन्स, दे आर मेनली कॉज्ड दिस डिसीज इन अफ्रीकन ट्राइब्स। अफ्रीकन ट्राइब्स जो है मेनली उनके अंदर ही बीमारी देखने को मिलती है, मोस्टली उनके अंदर देखने को मिलती है। इसमें क्या होता है, इनके जो आरबीसी सेल होते हैं वो कैसे हो जाते हैं, सीकल सेल के हो जाते हैं, ठीक है? सीकल सेल लाइक स्ट्रक्चर उनका देखने को मिलता है, इस तरीके का उनका आरबीसी का जो स्ट्रक्चर होता है वो सीकल लाइक हो जाता है, जिसके कारण वो जो होता है वो काफी हार्मफुल कंडीशन होती है, और जिस हार्मफुल कंडीशन के अंदर जो इंडिविजुअल्स होते हैं उनकी डेथ भी हो सकती है, ठीक है? और इस डिसीज को बोला जाता है सिकल सेल एनीमिया डिसीज। इसके अंदर क्या होता है, उनका रेड ब्लड सेल का जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसा हो जाता है, सिकल शेप हो जाता है, जिसके होने के कारण क्या होता है, उनकी जो डेथ होती है वो समय से पहले हो जाती है, और एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन और एबनॉर्मल की सेल के कारण इस तरीके की ये डिसऑर्डर जो होता है मेनली देखने को मिलता है। जनरली इसके अंदर नॉर्मल जो चाइल्ड होते हैं, जरूरी नहीं है 100% सिकल सेल डी चाइल्ड देखने को मिले, इसके अंदर कुछ नॉर्मल चाइल्ड भी होते हैं वो तो सरवाइव कर जाते हैं, जो कैरियर होते हैं वो भी सरवाइव कर जाते हैं, पर जो सिकल सेल्ड एनीमिया डिसीज से कॉज चाइल्ड होते हैं वो सरवाइव नहीं कर पाते, उनका कुछ समय बाद क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। इस तरीके से क्या होता है, ये ग्रेट एग्जाम्पल है लेथल जीन और पेलियोट्रॉपिक जीन को समझने के लिए। इन नेक्स्ट क्लास वी आर डिस्कसिंग अबाउट सेक्स डिटर्मिनेशन। ओके।